अस्सलाम वालेकुम, निजाम सर स्पीकिंग। ये वीडियो हम अतीक भाई के चैनल के लिए बना रहे हैं। ये मेरा एक बीटल का लॉट है। 7 पीस बीटल है और 1 पीस गुजरी है। ये देखिए, ये गुजरी 1 पीस और ये बीटल है। ये सब बीटल का लॉट है। हाँ, ये लोग खा रहा है, दोपहर के वक्त है। ये एक वाइट है। सबका बॉडी वेट 60 किलो है, 65 किलो है। ये अतीक भाई के चैनल के लिए बना रहे हैं। ये सब 2025 से कुर्बानी के लिए रेडी कर रहे हैं। अगर बीच में भी किसी भाई को चाहिए तो उसको दे सकते हैं। दुम्बा दोनों सोल्ड आउट हो गया है। ये है बीटल का लॉट। एक तो बड़ा ऐसे छोटा छोटा है, उधर उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये पूरा लॉट है। एक तो पाठा है इसमें, ये वाला, ये सामने वाला देख रहे हैं, ये पाठा है। 2 दांत पे, सब 2 दांत पे है। ये वाइट वाला एक है। इस लोग कान का लेंथ देखिए। ये हम अतीक भाई का चैनल के लिए बना रहे हैं। ये फार्म मटिया ब्रिज में स्थित है। बहुत रीजनेबल रेट में देना है। अगर एक साथ लीजिएगा तो और रीजनेबल रेट हो जाएगा, और सिंगल भी ले सकते हैं आप लोग। ये दुम्बा बिक चुका है। ये दुम्बा बिक गया है। माशाल्लाह, खाने में सब एक पर एक है, अच्छा से खाता है पूरा। ये तकरीबन 10 महीने से मेरे पास है। जो भाई मेरे पास आए थे 2024 में लेने, लोग देखे थे, ये माल बहुत छोटा था उस टाइम में। अभी लोग सब दांत तोड़ा, 2 दांत का हुआ है सब। क्वालिटी पाठा का देखिए, इसका रिजल्ट भी हम लोग देखे हैं। ये एक बच्चा भी है, वो बच्चा भी सोल्ड के लिए है। इसका एक